नमस्कार दोस्तों, 15 अगस्त की ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी को। आज मैं अपने सचिवालय आया हूं। सचिवालय में देखिए, हमारे सचिवालय का झंडा भी उखड़ चुका है और सचिवालय में इतनी टाइम नहीं है कर्मचारियों को कि यहां शाम तक झंडा लगा रहे। और हम चाहेंगे इस 15 अगस्त के अवसर पर सभी अधिकारियों, कर्मचारियों और क्षेत्रवासियों से अनुरोध करेंगे, हमारी इस मांग को अधिकारियों तक पहुंचाएं, कर्मचारियों तक पहुंचाएं कि यहां सचिवालय पे लेखपाल, सेक्रेटरी की उपस्थिति सुनिश्चित हो सके। हम काफ़ी दिनों से अपनी वीडियो हमारे पेज पे देखेंगे, पड़ी हुई है, हम उसको टैग किए हुए हैं, लेकिन आज तक इस पे कोई काम नहीं हो पाया। तो हमारा बहुत विनम्र अनुरोध है कि कम से कम इस 15 अगस्त के बाद यहाँ लेखपाल और सेक्रेटरी ग्राम सभा वासियों से मिल सके। ये हमारा आप सभी से अनुरोध है, उन तक हमारी आवाज़ को पहुँचाइए और जाए वहाँ तक, क्योंकि देखिए बड़ी परेशानियाँ होती हैं। हमारे गांव के किसी का परिवार रजिस्टर में नाम दर्ज करवाना है या डिलीट करवाना है, मृतक दर्ज करवाना है, तो समस्याएं होती हैं, इधर उधर भटकते हैं लोग। लेखपाल आजकल खेतों की इतनी मेड़ें डिस्टर्ब रहती हैं, किसी को कोई नंबर देखना है, अपने खेसरा खतून, कोई भी आम आदमी, हमारे 80 साल बीत गए देश के आज़ाद हुए, और इस आज़ादी के इतने दिनों बाद भी एक आम आदमी को ये राइट नहीं है कि वो अपना नक्शा देख सके, अपनी खतियोनी की स्थिति देख सके, जान सके आसानी पूर्वक से। हमारी तहसील जो है वो समझ लीजिए 50-55 किलोमीटर दूर है। वहाँ जाना आना ही आम आदमियों के लिए दिक्कत रहती है। हम अधिवक्ता हैं, इसके बावजूद भी हम वहाँ तक नहीं जा पाते हैं। हमारा भी कई काम वहाँ पहुँच पाने की वजह से दूरी होती है, आने जाने में समय का अभाव रहता है, पैसों का खर्च रहता है, सोचते सोचते आदमी वहाँ तक पहुँच नहीं पाता और काम खराब हो जाता है। तो हमारी मांग है, और 7 तारीख को धरना प्रदर्शन भी है आजमगढ़ में, वहाँ भी आप लोग आइए, तहसील को लेकर के हैं तो उसकी भी आवाज़ उठाइए। ये सब मेरी मांगे हैं, और ये मेरी ही व्यक्तिगत मांगे नहीं है, ये पूरे ग्राम सभा की मांगे हैं। तो हम चाहेंगे इस पे आप लोग जोरदारी से आवाज़ उठाएं। अपने द्वारा मैं नहीं कहूँगा मेरी वीडियो को आप लोग शेयर करिए, लेकिन आप खुद अपनी वीडियो बना करके उसको शेयर करें, उसको फैलाएं, ताकि हमारे जो ये समस्याएं हैं ग्राम सभा में ये दूर हो सके। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।